हेलो फ्रेंड्स। आज ऑफिस के लिए निकला था तो सोचा कि थोड़ा सा टाइम था तो बीच में मैंने सोचा कि एक बार वीडियो बना लेते हैं। एक बार फिर से एक बहुत लोग बोलते रहते हैं चैनल पे कि भाई साउंड क्वालिटी टेस्ट करा दो, दूसरे गाने चेक करा दो, एक बार कुछ और लगा करके चेक करा दो साउंड क्वालिटी। तो जैसा कि सबको पता है, पिछले वीडियो में अगर आपने देखा होगा तो पायनियर का एक बेस बॉक्स लगा हुआ है, पायनियर TS-WX300A। तो उसको मैं भी दिखा दूंगा डिक्की में चल के। तो साउंड क्वालिटी किस तरह का है मैं एक बार फिर से आपको सुनाने की कोशिश करता हूँ। तो एक बार प्लीज़ चेक इट आउट। मैं इसको बैक कैमरा पे करता हूँ। सिंपल देखिए, ये म्यूज़िक सिस्टम लगा हुआ है कंपनी फिट, इसको मैंने ऑन किया इसमें, तो फील करिएगा साउंड क्वालिटी। दिल को तेरा तो आपको कुछ अंदाज़ा लगा होगा। और मैं भी दूसरा साउंड एक बार चेक कराता हूँ आपको। थोड़ा साउंड बढ़ाते हैं। इसमें एक चीज़ बताना चाहूँगा, इसमें अगर बहुत लोग सोच रहे हो कि बहुत ज़्यादा बाहर साउंड सुनाई पड़ता होगा, बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन है, शीशे हिलते होंगे, जो ये साइड के मिरर्स हैं शीशे हिलते होंगे, और पीछे का रियर बैक व्यू मिरर भी हिलता होगा, तो ऐसा कुछ नहीं है इसमें। हाँ, बहुत साउंड फुल करेंगे तो ही हिलता होगा। अब थोड़ा सा गाड़ी की भी बिल्ड क्वालिटी पे डिपेंड करता है ये चीज़ है। अब मारुति में बजाओगे तो सब हिलेगा ऑल्टो में। अब थोड़ा सा टाटा की गाड़ी में बजाओगे, महिंद्रा की गाड़ी में बजाओगे तो भाई अच्छी बिल्ड क्वालिटी होती है, हिलने का सवाल कम होता है उसमें बेस ट्यूब वगैरह से। तो ये थोड़ा सा गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी पे भी डिपेंड करता है। बाकी हाँ, इसका अगर देखें तो बेस ट्यूब अगर बजाएंगे तो थोड़ा सा हो सकता है वाइब्रेशन होगा और ज़्यादा होगा। अगर बाहर सुनाना है लोगों को तो बेस ट्यूब इंस्टॉल करवा लें, पायनियर की लगवा लें, या सबसे अच्छा तो JBL की होगी 1200-1300 वाट की जो आती है, वो लगवा लीजिए। और अच्छा एक साउंड सुनना है कि एक पोर्टेड एनक्लोजर जो होता है वो, मतलब एकदम, अभी क्या है कि आप बेस ट्यूब लगाओगे ना तो बहुत देर आप गाने नहीं सुन पाओगे, फिर फैमिली में बैठी है तो उसको उसके साथ में नहीं मजा कर पाओगे आपको फिर बंद करना पड़ेगा उसको, क्योंकि एक नंबर पे भी चलाओगे ना तो हु हा मचाता रहता है वो। तो रियर सीट पे जो बैठते हैं उनके लिए बहुत डिस्कम्फर्ट होता है ये। तो ये एक बहुत ही प्योरली बहुत अच्छा साउंड आता है। और इसमें अगर साउंड लवर जो होते हैं तो वो हमेशा पोर्टेड एनक्लोजर को ही, क्योंकि उसमें हर तरह की फ्रीक्वेंसी आप लो बेस पे अगर चाहेंगे सुनना उस रेंज तक वो जाती है और अच्छे तरीके से सुनाई पड़ती है कानों को। उसमें क्या होता है कि वो केवल जो क्या बिल्कुल लो बेस अगर जिनको पसंद है तो लो बेस बेहतर निकालता है। हाई नोट्स के जो बेस होते हैं थोड़े से, जो 60-70 हर्ट 80 हर्ट तक जो जाते हैं, वो बेहतर ये निकाल पाता है। तो आप, मैं पीछे से भी आपको दिखाता हूँ चल के किस तरह का साउंड आता है। तो थोड़ा सा सीट बेल्ट खोल लूँ, चलिए मैं इसको ऑन कर देता हूँ फिर से वापस से, थोड़ा सा साउंड बढ़ा देता हूँ इसका।
एडजस्ट भी कर सकते हैं। ये देखिए स्लो हो गया। होप आपको आइडिया लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक करिए और जैसा भी हो कमेंट करके आप बताइए। थैंक यू। अगर और भी चाहिए, कुछ और साउंड सुनना हो तो बताइएगा मुझको, मैं इसको आपके लिए करूँगा। थैंक यू।